السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام عالموں کا رب ہے. ناظرین, اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ نے دنیا کے اندر کوئی بیماری ایسی نازل نہیں فرمائی جس کے لیے علاج نہ موجود ہو. جو جاننا چاہا اسے سکھایا اور جو نہ جاننا چاہا اسے نہ واقف رکھا. اور ایک حدیث میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی بیماری کے ساتھ ساتھ دوا بھی نازل کیا ہے. دنیا کے اندر کئی امراض ہیں تو اللہ سبحانہ وتعالی نے کئی طریقے کا علاج بھی بتایا ہے. اس میں الوپیتھک ہے, یونانی ہے, آیورویدا ہے, سدھا ہے, ہومیوپیتھک ہے, جو بہت زیادہ لوگوں کو معلوم ہے. اور بہت ایسے امراض کا علاج موجود ہے جس کو ہم نہیں جانتے, جس میں ایک ہے ایکوپنچر, کلر تھراپی, ریکی وغیرہ وغیرہ. مثال کے طور پر بیماری کوئی بھی ہو, شفا دینے والی ذات اللہ سبحانہ وتعالی ہے. علاج کوئی بھی کریں, کوئی بھی ڈاکٹر علاج کریں, شفا دینے والی ذات اللہ سبحانہ وتعالی ہے. آپ اپنے بیماری کے لیے علاج کا طریقہ کچھ بھی اختیار کر سکتے ہیں, چاہے یونانی دواؤں سے, چاہے الوپیتھک دواؤں سے, چاہے ایکوپنچر سے, چاہے ہومیوپیتھک میڈیسن سے, مگر شفا دینے والی ذات صرف اور صرف اللہ سبحانہ وتعالی ہے. تو آج ناظرین, اسی وجہ سے میں آپ کے سامنے اللہ کی ایک بہت بڑی نعمت جس کو ہم ایکوپنچر کہتے ہیں, اس کے بارے میں آپ کو کچھ انٹروڈکشن لیکچر دینا چاہتا ہوں. مثال کے طور پر کئی ایسے بیماریاں ہیں جو دوا سے شفا نہیں ملتی ہیں, مگر اس کو مساج کرنے پہ, وہ جگہ پہ پریشر کرنے پہ, وہ جگہ پہ ایکوپنچر کرنے پہ وہ بیماری اچھی ہو جاتی ہے. مثال کے طور پر سر کا درد ہے. جب سر میں درد شروع ہوتا ہے تو آٹومیٹکلی ہاتھ اپنا سر پہ چلا جاتا ہے اور اس سر کے پوزیشن کو دبانا شروع کر دیتا ہے. اسی طرح سے جب کمر میں درد ہوتا ہے تو اپنے ہاتھیں کمر کو چلے جاتی ہیں اور خود اس کو پریس کرنا شروع کر دیتے ہیں. اسی طرح سے جوڑوں میں درد ہے, جیسے ہی جوڑوں میں درد ہوتا ہے تو خود اپنے ہاتھ جا کے وہاں پر دبانا شروع کر دیتے ہیں. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو علاج ہے یہ فطری ہے. خود اللہ سبحانہ وتعالی نے انسان کے اندر ایسی فطرت رکھی ہے کہ خود اپنا ہاتھ وہاں پر جا کے اس کو پریشر کرے گا. اگر پرٹیکولرلی کچھ پوائنٹس ہیں, اس پوائنٹس پہ ہم صحیح لوکیشن کے ساتھ پریشر کرتے ہیں تو اس کو ایکو پریشر کا نام دیا جاتا ہے. اسی پرٹیکولرلی پوائنٹس پہ اگر ہم نیڈل ڈالتے ہیں اس کو ہم ایکو پنچر کہتے ہیں. اسی پرٹیکولرلی پوائنٹ پہ آئل ڈال کے مساج کرتے ہیں تو اس کو مساج تھراپی کہتے ہیں. اسی پوائنٹ پہ کپنگ کرتے ہیں تو کپنگ تھراپی کہتے ہیں. اسی پوائنٹ پہ ہجامہ کرتے ہیں تو وہ ہجامہ ہوتا ہے. اسی پوائنٹ پہ اگر مہندی لگاتے ہیں تو ایک طریقہ کا علاج, پانی لگاتے ہیں تو ایک طریقہ کا علاج, مٹی لگاتے ہیں تو مٹ تھراپی. یعنی پوزیشن اور لوکیشن ایک ہی ہے, اس کو اسٹیمولیٹ کرنے کے طریقے ذرائع الگ الگ ہیں. تو دیکھیے اللہ سبحانہ وتعالی نے کتنے طریقے سے بیماریوں کا علاج کرنے کے لیے ہمیں بتایا ہے. آج ایکو پنچر کے بارے میں ہم آپ کے سامنے کچھ گفتگو رکھیں گے. ایکو کے معنی ہوتے ہیں نیڈل, پنچر کے معنی ہوتے ہیں پنچ کرنا. یعنی انسان کے جسم کے اندر کچھ ایسے پرٹیکولرلی پوائنٹس ہوتے ہیں, اس نیڈل کے ذریعے سے تحریک پہنچانے سے, اسٹیمولیشن پہنچانے سے کئی بیماریوں کا خاتمہ ہو جاتا ہے. ایکوپنچر جو آپ دیکھ رہے ہیں سلائڈ, اس کے بیسک کانسیپٹ ہیں. یہ لوگ مانتے ہیں جس کو ہم چائنیز ٹریٹمنٹ کہتے ہیں, ان اینڈ یانگ تھیوری کو. ان اینڈ یانگ تھیوری کیا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی نے دنیا کے اندر جو بھی چیز بنائی ہے وہ اپوزٹ ڈائریکشن میں بنائی ہے. مثال کے طور پر دن ہے تو رات ہے, ساؤتھ اینڈ نارتھ. مزاج کے حساب سے دیکھیں گے تو گرم و خشک سرد و تر, سرد و تر گرم و خشک. اسی طرح سے
بہت سے چیزیں ہیں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپوزٹ ڈائریکشن میں رکھا ہے، مثال طور پر مرد ہیں، عورتیں ہیں، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس نظام کو چلانے کے لیے دو الگ الگ ڈفرینٹ ٹائپ کو رکھا ہے، آگ ہے تو پانی ہے، اس طرح سے سورج ہے تو پھر اندھیرا ہے، دن ہے تو رات ہے۔ تو اس سے ثابت یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ساری چیزوں کو دو حصوں میں بنایا ہے۔ اسی طرح ایکوپنکچر کرنے والوں کا ماننا ہے، بیسک کانسیپٹ ہے کہ یانگ اور ان ہوتے ہیں۔ ہمارے جسم کے اندر ایک انرجی ہے جو چی انرجی کے نام سے جانتے ہیں۔ اگر وہ انرجی کے اندر کہیں پرابلم ہو جاتی ہے تو وہاں کا نظام خراب ہو جاتا ہے۔ ان کہتے ہیں سمجھو کہ لیڈی ہے، یانگ کہتے ہیں جس کو ہم مرد کہہ سکتے ہیں۔ ایکوپنکچر کرنے والوں کا یہ طریقہ ہے، وہ لوگ مانتے ہیں کہ ہمارے جسم کے اندر ایک انرجی لیول گھومتی رہتی ہے، اگر وہ ان اور یانگ صحیح مقدار میں صحیح وقت میں آپس میں ملیں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ کیور ہوتا ہے، صحت قائم رہتی ہے۔ اگر ان کے درمیان میں کوئی رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے تو بیماری آتی ہے۔ اسی طرح سے ایکوپنکچر کے اندر فائیو ایلیمنٹس تھیوری کو مانا جاتا ہے۔ فائیو ایلیمنٹ تھیوری ایک نظام ہے، اڈ پروموٹ کرتا ہے فائر کو، فائر پروموٹ کرتا ہے ارتھ کو، ارتھ پروموٹ کرتا ہے میٹل کو، میٹل پروموٹ کرتا ہے واٹر کو، اور واٹر اگین پھر اڈ کو۔ یہ ایک نظام ہے جسے پوری دنیا چلتا ہے۔ اگر میں ان اور یانگ کے بارے میں اور تھوڑا ڈیٹیل سے بتانا چاہوں تو ان ایک نگیٹیو اور فیمیل ہے، زمین سے آتی ہے، ڈاؤن ورڈ اور انورٹ ہے، اور اس سے جو بیماریاں پیدا ہوتی ہیں جیسے کولڈ ہے، ہیومیڈیٹی ہے، نائٹ ہے، یہ سارے ایک اپوزٹ ہیں جس کو ہم ان انرجی کہتے ہیں۔ یانگ انرجی کے اندر پازیٹیو ہے، میل ہے، کمز فرام کاسمس ہے، آؤٹ ورڈ اور اپ ورڈ ہے، اور جیسا ڈرائینس ہے، ڈے ہے، ہیٹ ہے، یہ ساروں کو میل کہا گیا، یعنی اپوزٹ۔ یہ بیسک کانسیپٹ ہیں ایکوپنکچر کے۔ اسی طرح سے ڈسیز کب کہتے ہیں؟ جب جو چی انرجی ہے اپنے صحیح مقدار میں گھوم رہی ہے تو وہاں پر صحت قائم ہے۔ جس جگہ پہ جو انرجی جس کو ہم چی انرجی کہتے ہیں اگر وہ صحیح مقدار میں نہیں پہنچتا ہے تو بیماری فارم ہوتی ہے۔ اسی طرح سے ایکوپنکچر کرنے والوں کا ماننا یہ ہے کہ ہمارے جسم میں بھی جو اعضا ہیں اس کے اندر بھی مرد اعضا اور عورت اعضا الگ الگ ہیں، جیسا جس کو ہم زینگ اور فو آرگنس کہتے ہیں۔ جیسا مرد کے جو اعضا ہیں، جیسا ہارٹ ہے، لیور ہے، اسپلین ہے، لنگس ہے، کڈنی ہے، پیریکارڈیم ہے، یہ سارے زینگ آرگن کہلاتے ہیں۔ اسی طرح سے جو فیمیل آرگنس ایز اے ایکوپنکچر کانسیپٹ سے جس کو ہم فو آرگن بھی کہتے ہیں، اسمال انٹسٹائن، گال بلیڈر، اسٹمک، لارج انٹسٹائن، یورینری بلیڈر اور سینجو، سینجو روح کو کہتے ہیں۔ اس طرح سے تقریباً 360 الگ الگ پوائنٹس ہیں ہمارے جسم کے اندر۔ اس پوائنٹس میں ایگزیکٹ طریقے سے اگر نڈل ڈالتے ہیں تو وہ بیماری کا علاج ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے ایکوپنکچر اگر آپ دیکھیں گے کہ اس کے کچھ چینلز ہوتے ہیں، تقریباً 14 چینل ہیں، اور 14 چینلوں کو 14 الگ الگ آرگنس کے نام دیے ہیں، جیسے اسمال انٹسٹائن، سینجیو چینل، لارج انٹسٹائن، لنگس چینل، ہارٹ، پیریکارڈیم، اسٹمک، گال بلیڈر، یورینری بلیڈر، لیور چینل، اسپلین چینل، کڈنی، رین اور ڈو، یعنی ایسے 14 الگ الگ چینلس ہیں جہاں سے یہ انرجی پاس ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر آپ کو سمجھانے کے لیے ایک سلائڈ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ یہ سلائڈ ہے اسمال انٹسٹائن کی۔ اس سلائڈ کے اندر اس اسمال انٹسٹائن کے میں نے ایک ڈرائنگ بتائی ہے۔ اگر آپ دیکھیں گے یہ انگلی سے لے کے یہ کمپلیٹلی جاتی ہے شولڈر تک، اور وہاں پر کچھ پوائنٹس دیے گئے ہیں، S1, S2, S3, S4, S5 اور S6۔ یہ ایکوپنکچر اس طرح سے 12 الگ آرگن کے کمپلیٹ طور پر کچھ اس کے پوائنٹس ہیں۔ مثال کے طور پر ایکوپنکچر کے حساب سے اسمال انٹسٹائن کے 19 پوائنٹس ہیں،
डू चैनल के 28 हैं, गॉल ब्लैडर के 44 हैं, लिवर के 14 हैं, हार्ट के 9 हैं, लार्ज इंटेस्टाइन 20 चैनल हैं, लंग्स के 11 हैं, पेरिकार्डियम के 9 हैं और इसी तरह रेन है 24 हैं, स्प्लीन के 21 हैं, स्टमक के 45 हैं। यानी ये सारी चीज़ें मैं आपकी जस्ट इंफॉर्मेशन के लिए बता रहा हूँ, क्योंकि ये एक्यूपंचर का जस्ट इंट्रोडक्शन में आपको क्लास बता रहा हूँ। एक्यूपंचर को अगर समझना बहुत आसान है अगर वो एक्यूपंचरिस्ट के हिसाब से सोचा जाए। बस शॉर्ट में ये है कि हमारे जिस्म में 14 अलग अलग चैनल्स होते हैं, उसके अलग अलग नाम दिए गए हैं, ऑर्गन का नाम रखा गया है, किस में कुछ पॉइंट्स ज़्यादा हैं, किसी में कुछ पॉइंट्स कम हैं। मगर इलाज के वक्त में अगर किसी को समझ में नहीं आता है कि मेरे कौन सी बीमारी को कौन सा पॉइंट देना है, तो मैंने एक यहाँ पर वेबसाइट की लिंक दी है। इस लिंक के अंदर जैसा www.acupuncture.com, इसके अंदर आप देखेंगे बीमारी के हिसाब से आपको पॉइंट्स मिल जाएंगे, उस जगह पे एक्यूपंचर करने से वो बीमारी ठीक हो जाएगी। एक्यूपंचर के अंदर कुछ पॉइंट्स होते हैं जिसको हम लोकल पॉइंट्स कहते हैं। लोकल पॉइंट के माने समझो कि हमें सर का दर्द हो रहा है तो हमारा जो पॉइंट्स भी वहाँ पर ही होगा। समझो कि हेडेक हो रहा है तो हेडेक के पास ही एक पॉइंट होगा, तो उस पॉइंट के अंदर निडल को डालना है या वहाँ पर प्रेशर करना है या वहाँ पर मसाज करना है, इसको कहते हैं लोकल पॉइंट्स। समझो कि जहाँ पर फैन है उसका बटन भी वहीं पर रखा गया, इसको बोलते हैं लोकल पॉइंट। इसी तरह से होता है डिस्टल पॉइंट्स। डिस्टल पॉइंट्स के माने मुझे अगर हेडेक हो रहा है तो इसका एक और एक पॉइंट होगा जो पैर में होगा, जैसे ST44 है, वो पैर का एक पॉइंट है, वहाँ पर भी एक्यूपंचर करेंगे तो हेडेक जाएगा। मिसाल के तौर पर फैन है, वहाँ पर फैन है मगर फैन का स्विच बहुत दूर रखा गया है, अगर आपको फैन को ऑन करना है तो वहाँ पर जाके आप ऑन करेंगे तो फैन ऑन हो जाएगा, इसको कहते हैं डिस्टल पॉइंट्स। इसी तरह से अगर आप देखेंगे एक होता है हाशी पॉइंट्स, यानी कोई भी जगह पे जहाँ पर पर्टिकुलरली पेन हो रहा है, मिसाल के तौर पर गर्दन है, गर्दन में अगर दर्द हो रहा है तो पर्टिकुलरली वहाँ पर एक पॉइंट रहेगा, अगर उसको प्रेस करेंगे तो लोकल वहाँ तक का जो पेन है वो रिड्यूस हो जाएगा, इसको हम हाशी पॉइंट्स कहते हैं। यानी दबाने पर दर्द होने से उसी जगह पे आपने मसाज कर दिया या वहाँ पर एक्यूपंचर कर दिया या कपिंग कर दिया तो वो दर्द चला जाएगा, इसको बोलते हैं हाशी पॉइंट्स, यानी पर्टिकुलरली उस जगह का दर्द का पॉइंट। इसी तरह से कुछ होते हैं अलार्म पॉइंट्स। अलार्म पॉइंट के माने बीमारी समझो के हार्ट के अंदर है, अब देख नहीं सकते और जाहिर सी बात है 100 साल के पहले कुछ भी हमें अल्ट्रासोनोग्राफी और एक्सरे नहीं था तो लोग इलाज कैसे करते थे। अलार्म पॉइंट्स, अलार्म पॉइंट्स के माने क्या हैं कि समझो कि पर्टिकुलरली कुछ ऑर्गन्स हमारे पास हैं, जैसा हार्ट है, लंग्स है, पेरिकार्डियम है, स्टमक है, किडनीस हैं, जब उसमें कोई तकलीफ हो जाती है तो पर्टिकुलरली उसके जिस्म के ऊपर एक दर्द होता है तो उस दर्द से आप डायग्नोस कर सकते हैं कि इसको हार्ट का प्रॉब्लम है, इसको किडनी का प्रॉब्लम है, इसको लंग्स का प्रॉब्लम है, तो एक्यूपंचर के अंदर अलार्म पॉइंट्स के नाम से वो दिया गया। इसी तरह से कुछ पॉइंट्स होते हैं जो बहुत ही डेंजरस होते हैं, कुछ आंग के पास होते हैं, कुछ जो है शर्मगाह के पास होते हैं, कुछ सर के पीछे होते हैं, अगर उस पॉइंट में निडल को गलत डाल दिया जाए या उस जगह पे छोटी सी चोट लगने पे भी वहाँ का पॉइंट में स्टिमुलेट होने की वजह से वो इंसान मर सकता है। कुछ पॉइंट्स होते हैं जिसको इन्फ्लुएंशियल पॉइंट्स कहते हैं, जैसा मिसाल के तौर पर रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स होते हैं लंग्स के, तो पर्टिकुलरली एक पॉइंट होता है लंग्स के डिसीज़ के लिए, जैसा CV7 यहाँ पर दिया गया है, जैसा आप स्लाइड में देख रहे हो, वहाँ पर निडल डालते ही रेस्पिरेटरी के जितने भी बीमारियाँ हैं एक हद तक वहाँ पर एनर्जी सप्लाई होके वहाँ की बीमारी जाती रहेगी। इसी तरह से यूरिनरी ब्लैडर है, लिवर है, गॉल ब्लैडर है, लिवर के चैनल्स हैं, तो अलग अलग बीमारियों के लिए अलग अलग पॉइंट्स हैं। कुछ पॉइंट्स होते हैं जिसको जिंग व्हील पॉइंट्स कहते हैं, मिसाल के तौर पर इमरजेंसी पॉइंट्स। समझो कि कहीं आप होटल में बैठे हो और सामने वाला एकदम उसको फिट्स आ गया और वह एकदम नीचे गिर गया, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आपको क्या करना है, तो एक्यूपंचर के अंदर कुछ होते हैं जिसको जिंग व्हील पॉइंट्स कहते हैं। समझो कि ये 10 पोर्स हैं अलग अलग और इस 10 पोर्स के अंदर अल्लाह सुबहाना व तआला ने इमरजेंसी का इलाज रखा है। मिसाल के तौर पर आपको कुछ भी अगर समझ में नहीं आता है कि मरीज को चाहे फिट्स हो
चाहे उल्टी हो गई हो, चाहे जो मरीज बेहोश होकर सामने गिरा हो, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है और ना ही आपके पास कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिससे आप इलाज करें, तो इमीडिएट तौर पर जो है अगर ये 10 जो टिप्स हैं इस पे अगर आप प्रेशर करते हैं या दबाते हैं तो पेशेंट को इमीडिएट तौर पर वो अच्छी एनर्जी पहुंचती है और मरीज कोई भी मर्ज में मुबतला हो, इमरजेंसी कंडीशन में मुबतला हो, वो फिर से रिकवर हो जाता है, जिसको लाइफ सेविंग पॉइंट्स कहते हैं। इसी तरह से एक्यूपंचर के अंदर कुछ पॉइंट्स होते हैं जिसको हम एनाल्जेसिक पॉइंट्स कहते हैं, यानी पेन किलर पॉइंट्स। समझो कि कमर के ऊपर के जितने भी और जहां पर भी दर्द हो रहा है, तो पर्टिकुलरली यहां पर एक पॉइंट है जिसको LI4 कहते हैं। इसमें अगर प्रेस करते ही आपके तकरीबन यहां के जितने भी ऊपर के अंदर जितना भी पेन होता है, तो वहां पर जो है पेन में रिड्यूशन हो जाती है, जिसको कहते हैं एनाल्जेसिक पॉइंट्स। इसी तरह होता है सेडेटिव पॉइंट्स। सेडेटिव पॉइंट्स के माने, अगर समझो किसी को नींद नहीं आती है, तो देखिए बचपन में क्या होता है कि माँ बच्चे को अगर नींद नहीं आती तो नींद की गोलियां खिला के बच्चे को नहीं सुलाती है, बल्कि सर के ऊपर एक पॉइंट होता है, माँ क्या करती है बच्चे के सर के ऊपर उस पॉइंट को हाथ फेरती है, सर के बालों को जो है वो अपने हाथों से मलती है, तो बच्चा सो जाता है। एक्चुअल होता क्या है कि माँ को खुद नहीं मालूम कि कुछ पॉइंट्स की वो स्टिमुलेट कर रही है, तहरीक पहुंचा रही है। इसी तरह से इतना बड़ा हाथी, मगर हम आराम से उसके ऊपर सवारी भी करते हैं, कई जो है दुनिया का उससे काम लेते हैं, ये कैसा पॉसिबल है? क्योंकि एक्यूपंचर पॉइंट में, जिसको हम सेडेटिव पॉइंट, जिसको GV20 कहते हैं, जो सर के ऊपर एक बहुत अहम पॉइंट है, उस पॉइंट में अगर आपका कंट्रोल आ जाता है तो आप इतने बड़े हाथी को भी कंट्रोल करते हैं। जब हाथी दीवाना हो जाता है और भागने की कोशिश करता है, तो आप देखेंगे जो हाथी का ओनर होता है वो उसके ऊपर चढ़ने की कोशिश करता है, क्योंकि अगर वो ऊपर चढ़ के उस हाथी को, उस पर्टिकुलरली पॉइंट को स्टिमुलेट कर देता है, तो हाथी खुद उसके कंट्रोल में आ जाता है, मिसाल के तौर पर। और इसी तरह से जैसा चाइनीज और जापानीज भी सारे बाल कटवाएंगे मगर वो बाल को हाथ लगाने नहीं देंगे, कुंफू और कराते के अंदर भी सामने वाला जो है कोशिश ये करता है कि वो बालों को अपने हाथ में ले लें, क्योंकि जैसे वो बाल सामने वाले के बाल जो सर के हैं उसको कंट्रोल कर लेता है, तो पूरी बॉडी उसके कंट्रोल में आ जाती है। यानी GV20 के बारे में मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, ये बेहतरीन नींद लाने वाली पॉइंट है। इसी तरह से कई पॉइंट्स हैं जो अपने इम्यूनिटी पावर को बढ़ाने के लिए और बाहर के इन्फेक्शन को दूर करने के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसी तरह से एक्यूपंचर हो या एक्यूप्रेशर हो, कपिंग हो या किसी भी किस्म का थेरेपी हो, ये सारे अल्लाह सुबहाना हु तआला की दी हुई नियामतें हैं। अगर समझो कि इसका अगर हमें इल्म, बेसिक कम से कम इल्म हो, तो हमें पता चलेगा कि कौन सी बीमारी का हम कैसा इलाज करेंगे। तो नाजरीन, आज मैंने आपको एक बहुत डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट एक्यूपंचर को आसानी से समझाने की कोशिश की है, मगर आप इलाज खुद घर पे नहीं करेंगे, एक कोई भी अच्छे एक्यूपंचरिस्ट से अगर आप वाकई कोई बीमारी में मुब्तला हैं, तो वाकई उनके पास से आप इलाज कराएंगे। इस प्रोग्राम का मकसद सिर्फ थेरेपीज का इंट्रोडक्शन देना, एक अवेयरनेस लाना कि हमारी मुस्लिम कौम को इन थेरेपियों का इंट्रोडक्शन और पता चले। और नाजरीन, ऐसे छोटे मोटे अगर कोई बीमारियां हैं, जैसे सर में दर्द है, जोड़ों में दर्द है, तो आप खुद भी घर में जो है उस पॉइंट्स को एक्यूप्रेशर के ज़रिए से या मसाज के ज़रिए से इलाज कर सकते हैं। नाजरीन, चलिए आज हम आपको एक्यूपंचर कैसे होता है, एक्यूपंचर नीडल्स कैसे होते हैं, प्रैक्टिकल तौर पर बताते हैं। नाजरीन, ये एक्यूपंचर नीडल है, ये नीडल के दो हिस्से होते हैं, ऊपर हेड कहलाता है, नीचे टेल कहलाता है। ये ऊपर वाला कॉपर से बना होता है और नीचे ये स्टील रहती है, स्टेनलेस स्टील, बहुत ही बारीक और फाइन नीडल होती है। ये इंजेक्शन नहीं होता जिसे लोग समझते हैं, ये बस एक ऐसा नीडल है जो बिल्कुल अंदर जाके भी स्किन के बाहर आता है, तो कोई तकलीफ़ नहीं देता, पेन भी नहीं आता, ना ही खून आता है। हाँ, अगर गलत पोजीशन में लगाएंगे या निकालने के वक्त में बेएहतियाती करेंगे, तो एक या दो ड्रॉप खून भी आता है।
देखिए इसको किस तरह से इंसर्ट करते हैं ये मैं आपको बता रहा हूँ। ये समझो कि एक्को प्रेशर का या एक्को पंचर का पॉइंट है। इस पॉइंट्स में अगर आपको लगाना है तो देखिए बस एक ही प्रिक करना है और ये लग गया और इसमें 1% भी पेन नहीं होता है। हाँ थोड़ा जैसा चुंबटी काटता है इसके सिवा। तो ये एक्यूपंचर बहुत ही सेफ ट्रीटमेंट है और बहुत ही आसान ट्रीटमेंट है अगर वाकई इसको सही तरीके से सीख के करें। मैं दूसरा पॉइंट लगा रहा हूँ एक्यूपंचर का। एक्यूपंचर का नीडल काफ़ी अंदर चला गया मगर मरीज़ को भी इंशाल्लाह कोई तकलीफ़ इससे नहीं होगी। ये पोजीशन खासकर जो लंबर स्पॉन्डिलिटिस है उसमें फ़ायदा करती है। इसी तरह से कमर का दर्द है तो इस पोजीशन में एक्यूपंचर करेंगे तो इस पोजीशन में पेन कम होगा। ये एक्यूपंचर हैं जो नीडल्स हैं। अगर इसमें निकालने के वक्त में बेएहतियाती करते हैं तो शायद कुछ तकलीफ़ हो सकती है मरीज़ को। जब हम सीख जाते हैं निकालने का तरीक़ा तो किसी भी किस्म की तकलीफ़ नहीं होती है। ये इसके अंदर कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं ये खुद ब खुद स्टिमुलेट अगर हो जाते हैं तो मर्ज़ को ख़त्म कर देते हैं। देखिए आपको किस तरह से नीडल लगे हुए हैं मगर मरीज़ को किसी किस्म की तकलीफ़ नहीं है। ये एक पॉइंट मैं सर में लगाता हूँ जिसको हम स्क्रू करना है। बस ये लग गया किसी भी किस्म की तकलीफ़ नहीं है। अभी मैं आपको नीडल निकाल के बताऊँगा। इंशाल्लाह इसमें कहीं भी खून नहीं होगा और ना पेशेंट को किसी किस्म की तकलीफ़ होगी। देखिए मैंने निकाल दिया एक नीडल। ना नीडल में खून है ना मरीज़ के जिस्म में। ये निकालने का तरीक़ा है। अगर हमने ऐसे ही निकाल के छोड़ दिया तो हो सकता है एक ड्रॉप खून आए। ये लेफ़्ट जो फिंगर को नीडल के एंड में रख के ऊपर से निकालेंगे तो इंशाल्लाह पेन नहीं होता। ये एक्यूपंचर बहुत ही कम पैसों में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद इलाज अल्लाह सुबहाना ताला ने इसके अंदर रखा है। हमें चाहिए कि कई दूसरे थेरेपिस्ट को भी अपने इलाज के लिए इस्तेमाल करें। पता नहीं कि अल्लाह सुबहाना ताला कौन से इलाज में मर्ज की शिफा रखा है। नाजरीन आज हमने आपको एक्यूपंचर की थियोरी और एक्यूपंचर होता कैसा है प्रैक्टिकल डेमोंस्ट्रेशन करके बताया है। शायद आज इस प्रोग्राम में आपने एक्यूपंचर की जो फ़ायदे हैं और एक्यूपंचर करते कैसे हैं आपको इस प्रोग्राम से वाकई फ़ायदा हुआ होगा। तो नाज़रीन अभी आप इजाज़त दें। इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में हम आपको एक नई थियोरी के ताल्लुक से बताएंगे। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।